हेलो एंड वेलकम गाइस। आज जो मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ वो है बेनेड्रिल कफ फार्मूला। तो बेनेड्रिल काफ़ी सालों से हम लोग यूज़ करते आ रहे हैं। तो ऐसा इस पे मेंशन है कि बेनेड्रिल 50 सालों से डॉक्टर का भरोसेमंद ब्रांड है। अगर आपको कोल्ड है या कफ है या सोर थ्रोट है तो आप इस को ट्राई कर सकते हैं। तो बेनेड्रिल कफ सिरप दो टाइप में उपलब्ध है मार्केट में। आप इसे फार्मास्यूटिकल से परचेज कर सकते हैं इजीली। हर फार्मास्यूटिकल पे ये अवेलेबल होगा, ऑनलाइन भी अवेलेबल है। तो दो टाइप में अवेलेबल है। एक कंजेशन के लिए जो कि ग्रीन बॉटल में आता है। अगर आपको गीली खांसी है, आपको कफ काफ़ी आ रहा है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ये जो ऑरेंज बॉटल है वो आपके ड्राई कफ के लिए है, सोर थ्रोट के लिए है। अगर आपके गले में खिचखिच है या आपके गले में आपको फील हो रहा है कि आप च्यू नहीं कर पा रहे, आप स्वेलो नहीं कर पा रहे चीज़ों को, तो आप इसे ले सकते हैं। तो जैसा कि इसकी बॉटल पर लिखा हुआ है, बेनेड्रिल कफ फार्मूला फॉर कफ कोल्ड एंड सोर थ्रोट, खांसी सर्दी और गले में खराश के लिए। तो मैंने इसे जो परचेज किया था वो 75 रुपीज़ में परचेज किया था और जो क्वांटिटी आप देख पा रहे हैं बॉटल पे वो है 150 ml। तो ये अगर आपको खांसी है तो ये आराम से 1 वीक तक चल जाएगी। और जैसा कि इस पे डोसेज लिखी है वो है 2 साल से नीचे के बच्चों के लिए ये एडवाइस नहीं करेगा डॉक्टर आपको देने के लिए। और चिल्ड्रन 2 to 5 ईयर्स के लिए हाफ टेबल स्पून देना है उनको हर 4 घंटे बाद। और उसके बाद है 6 से 12 साल के बच्चों के लिए 1 टेबल स्पून है 5.0 मिलीलीटर। और 12 से ऊपर वाले अडल्ट और बच्चों के लिए 2 टेबल स्पून लेने हैं। और आपको इसको 12 टेबल स्पून से तक सीड नहीं करना है 24 घंटे में। इसमें वार्निंग भी दे रखी है। अगर आपकी खांसी जाती नहीं है तो आप फिजिशियन से कंसल्ट कर सकते हैं, डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो आपको और मेडिसिन देगा ताकि आपकी जो खांसी है या टेस्ट करवाएगा वो दूर हो जाए। चलिए मैं आपको बेनेड्रिल कफ फार्मूला या कफ सिरप के यूजेस के बारे में बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल ये कफ में यूज़ होता है। अगर आपको गीली खांसी है या सूखी खांसी है, दोनों में ये बहुत उपयोगी प्रोडक्ट है। और सेकेंड थिंग है, अगर आपको कोल्ड है काफ़ी तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी आराम मिलेगा। थोड़ा टाइम लगता है इसका रिजल्ट सामने आने में। अराउंड 2 डेज़ आपको लगेंगे अगर आपकी सोर थ्रोट एंड ऑल प्रॉब्लम है तो 2 डेज़ आराम से लेगा। बाकी अगर आपकी प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ रही है या ठीक नहीं हो पा रहे हैं आप कुछ टाइम के लिए, आपको जो खांसी है वो 3-4 दिन से ज़्यादा हो गई है, तो आप टेस्ट करवा सकते हैं डॉक्टर से कंसल्ट करके। और इसका यूज़ आपका एलर्जिक रिएक्शन है, बहुत रेयर यूज़ होता है इसका एलर्जिक रिएक्शन में, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और अच्छा प्रोडक्ट है। मैं हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ये परचेज़ करता हूँ, क्योंकि कई लोग इसे गलत तरीके से यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा अल्कोहल का लेवल काफ़ी ज़्यादा है। इसे गलत तरीके से भी यूज़ किया जाता है, इसलिए डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेना चाहिए हमेशा। चलिए इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ऐसा नहीं कि कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इस सिरप को लेने के बाद मैं वार्न करता हूँ आप लोगों को कि ड्राइव ना करें या कोई ऐसा काम ना करें जिसमें आपको कंसंट्रेशन लगाना पड़े, नहीं तो वो काम गलत हो जाएगा। मे बी ड्राइव करते करते आपको नींद आ जाए। इसको लेने के बाद आपको डिजीनेस होगी और कई लोगों में थोड़ा वॉमिटिंग की शिकायत भी पाई गई है। एलर्जी एज सच स्किन एलर्जी तो कोई नहीं रिजल्ट आया अभी तक सामने। मैंने बहुत आर्टिकल्स पढ़े हैं इसके रिगार्डिंग। पहले मैंने रिसर्च किया इसके बारे में, खुद यूज़ करके देखा और मैंने काफ़ी टाइम से इसको यूज़ किया, मुझे आज तक कोई इफेक्ट नहीं हुआ और मैंने अपने फैमिली मेम्बर्स को भी रिकमेंड किया। तो ऐसे तो मेरे सामने कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं आया, बट हाँ नींद ज़रूर आएगी, आपको डिजनेस फील होगी। तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि अगर आप सोने जा रहे हैं उससे पहले ये सिरप लीजिए, ताकि आपका जो इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो उसी टाइम कवर हो जाए जब आप सो रहे हो। तो बेनेड्रिल कफ सिरप मार्केट में आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा। ये विद प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर की और विदाउट प्रिस्क्रिप्शन भी आप परचेज़ कर सकते हैं अगर आप चाहें तो।
और ऑनलाइन भी ये अवेलेबल है, नेटमेट्स पे में अवेलेबल है, मैंने अभी से जस्ट देखा है, ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है इजीली। और आप इसे लॉन्ग टाइम तक यूज़ ना करें, क्योंकि आप इसमें जो अल्कोहल है उसके यूज टू हो जाएंगे, फिर आपको इसकी नीड लगेगी। तो मैं इसको रिकमेंड करूँगा, 1 वीक तक आपकी अगर खांसी ठीक नहीं होती है, गला ठीक नहीं होता है, तो आप इसे छोड़ के डॉक्टर से कंसल्ट करें। मे बी कुछ और प्रॉब्लम हो, वो टेस्ट करवाएगा, टेस्ट के बाद जो रिजल्ट्स आएंगे उसको देख के आपको आपकी ट्रीटमेंट, आपकी मेडिकेशंस हो स्टार्ट होगी। तो अगर आप इसी टाइप के और रिव्यूज़ या कोई प्रोडक्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरी कमेंट में कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे।